Welcome to आपने KAKRA vlogs. अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना सारे भैन भरा ठीक हो सो ते आज ना व्लॉग असां तो स्टार्ट करने हैं। वेलकम टू एन अदर व्लॉग। आज आई है गड्डी वापस लेके तो मैं मारे ना पाले के नाल संगी भी दस इसना मैं पहले तो संगी फाइल से तो पहले इसना रिव्यू चेक करना ते फिर आफ्टर ना रिव्यू चेक करना Before. पॉलिश यूज़ करना हार्ट धुप्पे च यूज़ करी सकने कुछ छावे लाइक यूज़ करी सकने हूँ सर्दी हूँ धुप्प नॉर्मल होनी यूज़ करी सकने चेक करना Later. मैं पॉलिश लाई रहे हैं मैं वो क्लिप ऐड करी थी ना इंटीरियर चेक कराना Before. इंटीरियर वास्ते मैं यूज़ करता है स्प्रे वैसे तो ये भी पेंट और भी लेस्टर स्प्रे भी पी है ये तो यूज़ कर सकते हैं कि इजी टू पुट है फिर यूज़ करता हूँ इसमें थोड़ी जल्दी है Few minutes later. मैं लाई है करता हूँ आपको रिजल्ट चेक कर इसमें चेक करो रिजल्ट और मैं करना नंबर प्लेट चेंज का फिर तुसें एक लास्ट रिव्यू देना गड्डी ने ये नंबर प्लेट लासा पहले ये ओरिजिनल लगी है Few minutes later. नंबर प्लेट हो गई चेंज हूँ दसने तुसें अंदरों दा बाहर पूरी अच्छा हूँ तुसें पहले गड्डी अंदरों चेक करानी है फिर बाहरों चेक करा पहले गड्डी अंदरों चेक कराएं After. चेक कराएं आई जो तो संगीन चेंज कराने चेक करो गड्डी में After. आज वास्ते बस इतना मैं उन्हें एंड करना लाइक शेयर कमेंट करी इजाज़त Thanks for watching. Don't forget to subscribe my channel.